कि किवें राज दे हितां ते राज ते जिहड़े हैगे संविधानिक हक्कां ते डाका जिहड़ा केंद्र सरकार बार बार मार रही है। नाले लखीमपुर खीरी च जो एक 302 दा मुकदमा साढ़े चार जिहड़े किसान भाई शहीद होए, एक पत्रकार भीर शहीद होया ते ओह अड्डे वड्डे अपराधी नूं जमानत मिल जाणा जिहड़ा हैगा वड्डी नलायकी जिहड़ी हैगी है। पहली बार होया इतिहास च कि सिख इतिहास नूं हिंदू सिख हिंदू मुस्लिम ते करके जिहड़ा हैगा दिखाण दी कोशिश की गई है, एक पाड़ पाण दी कोशिश की है। ते हुण मोदी साहब ये ना समझण कि वह पूरे देश के कल्ले राजा ने ते देश नूं जिहड़ा हैगा सिर्फ अपनी ओही तलवार दे अधीन रखणगे। वह मोदी साहब अपना ख्याल जिहड़ा उहनां दिमाग च पाला वह छड्ड देण। वाइस चांसलर पंजाब यूनिवर्सिटी देख लो, पता नहीं कितों लिया के लाते आ, जिहड़ा कोई पंजाब नाल लेना देना नहीं, पंजाब दे सभ्याचार नाल कोई लेना देना नहीं सीगा। उस 60% पंजाब का हिस्सा तो 40% हरियाणे का कोटा होंदा है ते वह कोटे नूं अज खत्म करके हौली हौली केंद्र सरकार जीरो तक लिया चुकी है। मैं हाँ नीरज कुमार, जिवें कि पंजाब दे वक् वक् मुद्दों लैके 22 किसान जथेबंदियों के वलों जो कॉल दी गई सी मोहाली DC दफ्तर के बाहर जो धरना प्रदर्शन करन दी, तां उस नूं लैके जो है किसान आगू जो ने इत्थे पहुँचने शुरू हो चुके ने ते इस समय साडे नाल मौजूद ने एडवोकेट सतवीर सिंह जी, जिन्हां दे नाल गलबात करांगे कि आखिर अज दा पूरा मामला की है, किहड़े ओह मुद्दे ने जिन्हां नूं लैके जो है यह विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है ते आखिर अगे दी की उहनां दी रणनीति जो है वह रहण वाली। सब तो पहला स्वागत करदे आं एडवोकेट साहब, बहुत बहुत स्वागत है तुहाडा। थैंक यू, थोड़ा दर्शकों का बहुत बहुत धन्यवाद जी। सर अज इत्थे धरना प्रदर्शन किया जा रहा है, किहड़े किहड़े मुद्दे ने जी? देखो मेन तुहानूं याद होएगा 2-3 दिन पहला बलबीर सिंह राजेवाल जी की अध्यक्षता के 22 किसान जथेबंदियां गवर्नर नूं मिलन गईयां सी, पर गवर्नर ने जो उत्थे व्यवहार किया ਉਹ ਸਾਰਾ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸੀਗਾ। ਉਹੀ ਮੁੱਦੇ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਇੱਥੇ ਅੱਜ ਜਿਹੜੇ ਸੰਯੁਕਤ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚੇ ਨਾਲ ਜੁੜੀਆਂ 22 ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਨੇ 7 ਤਰੀਕ ਨੂੰ 12 ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 2:30 ਵਜੇ ਤੱਕ ਉਲੀਕਿਆ ਸੀਗਾ ਵੀ ਹਰੇਕ ਡਿਪਟੀ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਦਫ਼ਤਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਧਰਨੇ ਦਿੱਤੇ ਜਾਣਗੇ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇੱਕ ਮੈਮੋਰੀਡਮ ਦਿੱਤਾ ਜਾਊਗਾ, ਜਿਸ ਮੈਮੋਰੀਡਮ 'ਚ ਮੇਨ ਮੁੱਖ ਮੰਗਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਉਹ ਹੋਣਗੀਆਂ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ BBMB ਵਾਲਾ ਮੁੱਦਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਕਿਵੇਂ ਰਾਜ ਦੇ ਹਿੱਤਾਂ ਅਤੇ ਰਾਜ 'ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਸੰਵਿਧਾਨਿਕ ਹੱਕਾਂ 'ਤੇ ਡਾਕਾ ਜਿਹੜਾ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਬਾਰ ਬਾਰ ਮਾਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ 3 ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨ ਲਿਆਉਣ 'ਤੇ ਹੋਵੇ, ਚਾਹੇ ਹੁਣ ਇਹ BBMB ਵਾਲਾ ਮੁੱਦਾ ਜਿਹੜਾ ਡੈਮ ਸੇਫਟੀ ਐਕਟ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਕਬਜ਼ਾ ਕਰਨ ਨੂੰ ਫਿਰਦੇ ਨੇ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੀ 60-40 ਦੀ ਰੇਸ਼ੋ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ 'ਚ ਇਲੈਕਟ੍ਰੀਸਿਟੀ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਹੱਥਾਂ 'ਚ ਦੇਣਾ ਬਿਨਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ 'ਤੇ ਹੋਵੇ, ਅਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਮੁੱਦੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਅਤੇ ਨਾਲੇ ਲਖੀਮਪੁਰ ਖੀਰੀ 'ਚ ਜੋ ਇੱਕ 302 ਦਾ ਮੁਕੱਦਮਾ ਸਾਡੇ ਚਾਰ ਜਿਹੜੇ ਕਿਸਾਨ ਭਾਈ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ, ਇੱਕ ਪੱਤਰਕਾਰ ਵੀਰ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਉਹ ਅੱਡੇ ਵੱਡੇ ਅਪਰਾਧੀ ਨੂੰ ਜ਼ਮਾਨਤ ਮਿਲ ਜਾਣਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਵੱਡੀ ਨਲੈਕੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਤਾਂ ਕਿ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਦਾ ਮੰਗਾਂ ਪਹੁੰਚਣ, ਸਾਡਾ ਸਿੱਖ ਇਤਿਹਾਸ ਨਾਲ ਜੋ ਛੇੜਛਾੜ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸਾਡੇ ਸਿੱਖ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਹੋਇਆ ਇਤਿਹਾਸ 'ਚ ਕਿ ਸਿੱਖ ਇਤਿਹਾਸ ਨੂੰ ਹਿੰਦੂ ਸਿੱਖ ਹਿੰਦੂ ਮੁਸਲਿਮ 'ਤੇ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਦਿਖਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ, ਇੱਕ ਪਾੜ ਪਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉੱਥੇ ਸਾਡੇ ਸਿੱਖ ਇਤਿਹਾਸ ਨਾਲ ਵੀ ਖਿਲਵਾੜ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹ ਲੋਕਾਂ 'ਤੇ ਕਾਰਵਾਈ ਬਣਦੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰਨ ਦੇ ਬਾਰੇ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਮੁੱਦੇ ਹੈਗੇ ਮੋਸਟਲੀ ਇਹ ਮੁੱਦੇ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਚੱਕ ਰਹੇ ਨੇ, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਮੈਮੋਰੀਡਮ ਦੇ ਰਹੇ ਤਾਂ ਕਿ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਇਸ 'ਚ ਇੰਟਰਫੇਅਰ ਕਰੇ ਅਤੇ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਦੱਸੇ ਕਿ ਬਈ ਸਟੇਟ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਦੇਸ਼ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਬਣਿਆ ਉਹ ਸਿੱਧਾ ਹੀ ਪਹਿਲਾਂ ਕੰਟਰੀ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ, ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਰਾਜੇ ਮਹਾਰਾਜਿਆਂ ਦੇ ਸੂਬੇ ਸੀਗੇ, ਉਹ ਸੂਬਿਆਂ ਨੂੰ ਜੋੜ ਕੇ ਇੱਕ ਦੇਸ਼ ਬਣਿਆ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਨਾ ਸਮਝਣ ਕਿ ਉਹ ਪੂਰੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਇਕੱਲੇ ਰਾਜਾ ਨੇ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਸਟੇਟ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਟੇਟ ਹੁੱਡ ਤੋੜ ਕੇ ਸਟੇਟ ਨੂੰ ਤੋੜ ਕੇ ਅਤੇ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਸਿਰਫ ਆਪਣੀ ਉਹ ਤਲਵਾਰ ਦੇ ਅਧੀਨ ਰੱਖਣਗੇ। ਉਹ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਆਪਣਾ ਖਿਆਲ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਪਾਲਿਆ ਉਹ ਛੱਡ ਦੇਣ। ਹਜੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤ ਜਿਉਂਦੇ ਨੇ, ਹਲੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਪੁੱਤ ਜਿਉਂਦੇ ਨੇ, ਇਕੱਲਾ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਨਹੀਂ ਹਰਿਆਣੇ ਦਾ ਵੀ ਵੱਡਾ ਘਾਣ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਸਟੇਟ ਦਾ ਜਿਹੜਾ। ਸਰ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਸਮਝਣਾ ਚਾਹੂੰਗੇ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਆ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ 60-40 ਦੀ ਰੇਸ਼ੋ ਵਾਲੀ, ਇਹ 60-40 ਦੀ ਰੇਸ਼ੋ ਕੀ ਹੈ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਰੀਫ ਕਰੋ। ਦੇਖੋ 60-40 ਦੀ ਰੇਸ਼ੋ ਜਿਹੜੀ ਅਪਾਇੰਟਮੈਂਟਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ, ਜਿਹੜੀ ਭਰਤੀਆਂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੀਆਂ ਜਾਂ PCSI ਜਿਹੜੇ IAS ਆਫੀਸਰ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਦਲੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ, 3-3 ਸਾਲ ਵਾਸਤੇ ਟਰਮ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਉਸ 'ਚ 60% ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਅਤੇ 40% ਹਰਿਆਣੇ ਦਾ ਕੋਟਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹ ਕੋਟੇ ਨੂੰ ਅੱਜ ਖਤਮ ਕਰਕੇ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਜੀਰੋ ਤੱਕ ਲਿਆ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਸਿਟਕੋ ਵਾਲੇ ਮੁੱਦਾ ਦੇਖੋ ਕੱਲ੍ਹ ਦਾ, ਸਿਟਕੋ ਹਮੇਸ਼ਾ ਅੱਜ ਤੱਕ ਸਿਟਕੋ ਦਾ ਜਿਹੜਾ MD ਰਿਹਾ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਰਿਹਾ, ਪਰ ਇੱਥੇ ਸਿਟਕੋ ਦਾ MD ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਬਜਾਏ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਕਾਡਰ ਤੋਂ ਹੀ ਲਾਇਆ ਗਿਆ ਅਤੇ ਇਸ
साफ दर्शा रहा कि जिथे केंद्र सरकार पंजाब के हकों से डाका मार रही है उत्थे चंडीगढ़ भी पंजाब च पंजाब तो खोण पंजाब तो दूर करने वास्ते कदम जिहड़े दिन बर दिन पट रहे जिवें वाइस चांसलर पंजाब यूनिवर्सिटी देख लो पता नहीं कितों लिया के लाते आ जिहड़ा कोई पंजाब नाल लेना देना नहीं पंजाब दे सभ्याचार नाल कोई लेना देना नहीं सीगा तो ये जिहड़े वड्डा कांड जिहड़ा हैगा स्टेटां दा सूबियां दा जिहड़ा केंद्र सरकार कर रही है। सर तुसीं केंद्र सरकार दे बारे बोल रहे हो पर इत्थे जेकर सिडको की गल की जाए तो हाल ही उत्थे जो जानकारी निकल के सामने आई सी कि उस दे विच कहा जा रहा है कि पंजाब सरकार तो पैनल मंगया गया सीगा तुहानूं नहीं लगता कितने ना कितने पंजाब सरकार की भी नाकामी है? देखो जिवें SYL का मुद्दा भी हो गया या जिवें होर कई ऐसे मुद्दे है जिथे जिथे सूबा सरकार जिहड़ियां केंद्र सरकार नूं फे पैसे दिंदे रहिंदियां केंद्र सरकार नूं उहदा जिहड़ा डिक्टेटरशिप जिहड़ी हैगी आ उह लागू करन वास्ते किते ना किते कोई ED दी रेडां करके ला लो या कुछ होर करके दब के सरकारां जिहड़ियां हैगियां उह कई वार केंद्र थल्ले काम करदियां ने ते मैं तां उही सरकारां नूं वी चेताना चाहुंदा थोड़े जरिए कि बई हुण फिर उही पंजाब दे लोक जाग चुके ने इक धरना पहलां लग्गिया सीगा धरने हुण फिर शुरू हो चुके ने पंजाब दे हक्कां वास्ते जे सूबा सरकारां नहीं लड़नगियां तां पंजाब दे लोक जिहड़े ऐ उह अपने हक्कां वास्ते जरूर लड़नगे और केंद्र ते दबाव पाणगे कि पंजाब नाले होर इह धक्कियां नूं बंद करे। सर इत्थे तुसीं कहा कि 22 जथेबंदियां जो ने इत्थे पहुंचियां होईयां ने बाकी दी जथेबंदियां इत्थे कोल नहीं एक्चुअली 22 जथेबंदियां ओह पूरे पंजाब दी गल कर रहा मैं ओह पूरे पंजाब च धरने हो रहे ने हुण इत्थे ओह 22 चों क्या पता 3-4 जथेबंदियां जिहड़ियां हैगियां उहनां दे नुमाइंदे होण ते इह कोई इह नहीं कि वी 22 दी 22 जथेबंदियां इक्को जगह आणगियां पूरे पंजाब च जिथे इत्थे कोई माझी जथेबंदी है कोई दुआबे जथेबंदी है कोई मालवे जथेबंदी अलग अलग जथेबंदियां ने ओह ते इस करके ओह अपने अपने एरिए च अपना प्रोटेस्ट कर रहियां ने इत्थे जिन्नी जथेबंदियां नाल तालुक रखदे लोक हैगे ने चाहे 2 ने 4 ने 6 है ते ओह जथेबंदियां लोक इत्थे पहुंचे ने। सर जिवें हुण तुसीं कहा कि असीं मंग पत्र देना है तो की लगता कि लखीमपुर खीरी नूं लै के इत्थे मंग पत्र देण तुसीं आए हो लगता तुहानूं कि इस दे उत्ते कोई अग्गे वी कोई कारवाई किसान आगूआं दे वल्लों कीती जाण वाली है? देखो असीं तां पूरी उम्मीद रखदे हां क्योंकि DC जिहड़ा हुंदा है डिप्टी कमिश्नर जिहड़ा हुंदा उह सूबा सरकार दे नाल नाल केंद्र सरकार दा वी नुमाइंदा हुंदा है ते मंग पत्र स्पैसीफिक असीं लिखिआ कि जिहड़ा साडा मंग पत्र राष्ट्रपती नूं भेजिआ जावे उह DC थ्रू ही भेजिआ जा सकदा है तां इस करके तां ही असीं सारे पंजाब च इह सूबा पद्धरी प्रोग्राम है इह कल्ला इक मोहाली ज़िले दा नहीं है ते पूरे सूबे च DC नूं मंग पत्र दे जाणगे तां कि उह फिर अगे राष्ट्रपती नूं साडी गल पचावे पंजाब दी गल पचावे कि देखो पंजाब नाल किड्डा धक्का हो रिहा वी तुसीं इक रबड़ स्टैंप दी तरह रिएक्ट ना करो तुसीं एक्टिव हो के पंजाब नाल हो रहे धोखे धक्के ते जिवें होर सूबे च वी केंद्र सरकार जिथे BJP दी सरकारां नहीं हैगियां ते धक्के कर रहियां ने वी तां कि उह धक्के बंद होण ते जो साडा इक डेमोक्रेसी इक खूबसूरती साडे देश दी हैगी उह बरकरार रहे। सर इक जेकर गल कीती जावे जिवें पहलां 3 खेती कानूनां नूं लै के लंबी लड़ाई लड़ी है उस तों बाद आ BBMP जो आया ठीक है BBMP नूं लै के जो पंजाब दी शर्तियां नुमाइंदी खत्म हुई है ते हुण सिडको दे विच UT काडर दी जो एंट्री हुई है तुहानूं की लगदा कि आखिर केंद्र सरकार वल्लों अजिहा क्यों? देखो ये तो साफ ही नज़र आता कि जिहड़ी मिनोरिटी स्टेट्स है जिन्नियां भी हुण पंजाब एक मिनोरिटी स्टेट हैगी है ते हमेशा जिहड़ा केंद्र दा रवैया मैं कहूँगा BJP दा रवैया हमेशा जिहड़ा रहा वह हमेशा यह रहा है कि भी असी मिनोरिटी चाहे वह मुस्लिम भाईचारा होवे चाहे वह सिख भाईचारा होवे चाहे होर भाईचारा होवे नो डाउट पंजाब च आपस च लोकां च कोई हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई दा कोई मुद्दा नहीं हैगा इत्थे सारे अपना आपस च भाईचारे नाल रहिंदे ने ते पंजाब नूं कई वारी डिस्टर्ब करन दी कोशिश कीती गई पर ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਚਾਰੇ ਪੰਜ ਧਰਮਾਂ ਦਾ ਭਾਈਚਾਰਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇਕੱਠਾ ਹੋਣ ਦੇ ਕਾਰਨ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਕੋਈ ਛੇਤੀ ਖਰਾਬ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਿਆ ਪਰ ਕੇਂਦਰ ਦੇ ਮਨਸੂਬੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਮਨਿਓਰਟੀ ਸਟੇਟ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇਹ ਮਨਿਓਰਟੀ ਸਟੇਟ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਕਦਮ ਜਿਵੇਂ ਜੰਮੂ ਐਂਡ ਕਸ਼ਮੀਰ ਨੂੰ ਮਨਿਓਰਟੀ ਸਟੇਟ ਸੀਗਾ ਉਹਨੂੰ UT 'ਚ ਤਬਦੀਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਅਤੇ ਆਪਣਾ ਕਬਜ਼ਾ UT ਬਣਾ ਕੇ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਪੰਜਾਬ ਵੱਲ ਵੀ ਕਿਉਂਕਿ ਸਰਕਾਰ BJP ਬਣਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ ਤਾਂ ਉਹ ਇੱਕ ਕਦਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਚੱਕਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਪੰਜਾਬ 'ਤੇ ਕਬਜ਼ਾ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਲਾਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ 10 ਮਾਰਚ ਨੂੰ ਨਤੀਜੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਸਿੱਖ ਸਮਾਜ ਮੋਰਚਾ ਕਿੱਥੇ ਖੜਾ ਲੱਗਦਾ? देखो अज वैसे मुद्दा संयुक्त समाज मोर्चे का है नहीं अच्छ संयुक्त किसान मोर्चे की गल है अज पर संयुक्त समाज मोर्चे की गल करते हो 20 दिन अभी इलैक्शन लड़िया तो सानू उम्मीदा बहुत वधिया ने बहुत ज़्यादा ने 20 दिन इलैक्शन लड़ के तो हुण सानू पब्लिक जरूर एक वधिया रिजल्ट देगी तो मैं बाकियां वांगू झूठ तो बोलदा नहीं भी सरकार असी बनावांगे पर घट्टो घट्ट जरूर कहना कि 20 दिन जो मेहनत की है वह मेहनत का फल सानू जरूर मिलेगा जबकि साडे खिलाफ़ ताकतां बहुत लगिया हुई सीगियां साडे खिलाफ़ फेक प्रोपोगंडा बहुत सीगा साडे खिलाफ कुछ लोग जिहड़े हैगे ऐ साडी जथेबंदियां चों ही जिहड़े हैगे ऐ उन्होंने भी डिसऑन करता सीगा पर जिहनूं कहिंदे जिहड़ा रब हुंदा तां उहनूं कोई ताकत रोक नहीं सकदी। सर इस तों बाद वी कोई अग्गे तुहाडे वल्लों कारवाई लिखी जाएगी? नहीं धरने दरबदर जारी रहणगे जद तक मसले हल नहीं हुंदे ते तद तक जिहड़े इह अंदोलन जिहड़े इह जारी रहणगे ते पंजाब दे हक्कां लई हमेशा किसान भाईचारे तों लै के हरेक भाईचारा जिहड़ा पंजाबी मैं बेसिकली कहूँगा चाहे उह किसी धर्म तों आने किसी जात तों
आने, किसी भी कम्यूनिटी तो आने हैं, तो किसी भी किते तो आने हैं, हमेशा पंजाब के हकों लड़ते रहेंगे और पंजाब लिए काम करते रहेंगे जी। बहुत बहुत धन्यवाद सोए सन साडे नाल एडवोकेट सतवीर सिंह जी जिन्हां दे नाल गलबात की है, तो उन्होंने खुले शब्दों के जो है कह दिता कि जदों तक केंद्र सरकार जो है अपने लए गए इन्हां फैसलों वापस नहीं लैंदी, इस तो इलावा जो जो भी मसले ने पंजाब के जेकर वो हल नहीं होंगे उदों तक जो है इस तरीके दे नाल जो धरने प्रदर्शन पंजाब दे विच जारी रहेंगे। बने रहो निरपक्ष पोस्ट दे नाल खबर दी निरपक्ष आवाज। पंजाब ते पंजाबीयत नाल जुड़िया हर मुद्दा हर खबर निरपक्ष तरीके नाल तुहाडे तक पहुंचण दी कोशिश विच तुसी भी देवो साडा साथ, तां हुणे लाइक करो साडा फेसबुक पेज, सबसक्राइब करो यूट्यूब ते अते फॉलो करो इंस्टा अते ट्विटर ते निरपक्ष पोस्ट खबर दी निरपक्ष आवाज। विजिट करो www.nirpakhpost.com।